गर्म रेत वाला रेगिस्तान था। सूरज तेज चमक रहा था। एक छोटी चिड़िया, एक शेर और एक हिरण बहुत प्यासे थे। सब एक ही जगह पहुंचे जहां बस एक बूंद पानी टपक रही थी। शेर रुका, हिरण भी रुक गया और चिड़िया ऊपर से देख रही थी। फिर चिड़िया उड़कर नीचे आई और अपने पंखों से उस बूंद को दोनों के बीच गिरा दिया। शेर और हिरण ने वह पानी आपस में बांट लिया। शेर ने चिड़िया की तरफ देखा और मुस्कुरा दिया। तीनों साथ चल पड़े, जैसे दोस्त बन गए हों। आवाज आती है, इंसानियत सिर्फ इंसानों में नहीं होती, कभी कभी एक चिड़िया भी बड़ा सबक दे जाती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मैं मिर्ज़ाइन AI शॉर्ट्स को लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है जनाब।